कटरा से जो लोकल ट्रेन संगलदान के लिए रवाना हुई थी अभी अभी रियासी स्टेशन पे पहुंच गई है। लोग जो है काफ़ी ज़्यादा इसमें अभी कटरा से संगलदान की ओर जा रहे हैं। उम्मीद करते हैं जैसे ही ये संगलदान स्टेशन पहुंचेगी, जो श्रीनगर साइड से ट्रेन आएगी, उसमें जितने भी लोग जिनको जम्मू जाना है या फिर जम्मू से आगे का सफ़र करना है, वो संगलदान स्टेशन में इस ट्रेन में बैठ के आराम से कटरा की ओर अपना रुख करेंगे। तो अभी आप देख सकते हो क्या खूबसूरत नज़ारा, और ये अभी ट्रेन जो है रियासी स्टेशन पहुंच गई है। उम्मीद करते हैं कि आने वाले टाइम में ये ट्रेन जो है सीधा श्रीनगर से कटरा तक चलेगी, ताकि लोग जो है इसका भरपूर फायदा उठाएं। तो ये अभी आप खूबसूरत नज़ारा देख सकते हो, कटरा स्टेशन से निकली थी, अभी अभी रियासी पहुंची है, और जम्मू श्रीनगर नेशनल हाईवे कंटिन्यू बुलाक, बारिश भी जो है काफ़ी ज़्यादा हो रही है।